3 ऐसे लाइफ हैक्स जो कि आपकी जान बचा सकती है। और लास्ट में मैंने बताया है कि 2 मिनट में आप अपना सर दर्द को कैसे ठीक कर सकते हैं। उससे पहले अगर आप एक सच्चे भारतीय हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना और अपना सपोर्ट दिखाना, ताकि मुझे भी पता चल सके कि आप अपनी भारत माता से कितना प्यार करते हो। सबसे पहला, अगर आप कहीं बाहर बैठे हुए और आपको मच्छर काट ले और वहाँ पे खुजली होने लगे और लाली पड़ जाए, तो सबसे पहले आपको कोलगेट लेना है और वहाँ पे पेस्ट करना है, जिससे कि आपकी खुजली भी खत्म हो जाएगी और लाली भी। नंबर 2, कई बार आपको ब्रश करने के बाद आपके मसूड़ों में दर्द होने लगता है। उसके लिए आपको एक बर्तन लेना और उसमें नमक डालना और पेपर पाउडर डालकर थोड़ा सा पानी डालकर मसूड़ों के बीच रुई में डालकर रख लेना, जिसके बाद आपको 5 मिनट बाद दर्द खत्म हो जाएगी। कई बार काम की टेंशन और डिप्रेशन के चक्कर में आपका सर दर्द करने लगता है। उसके लिए आपको एक पेन या पेंसिल को दांतों के बीच में रखना है और अपना फेवरेट म्यूजिक सुनना है। उसके बाद 2 मिनट बाद आपका सर का दर्द खत्म हो जाएगा।